विटारा ब्रेजा इंजन साउंड। पूरे इंजन में साउंड आ रहा है, नॉकिंग साउंड हो रही है, कट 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 का साउंड है, जैसे कि टाइमिंग चेन का साउंड। खोलेंगे देखेंगे अभी, देख सकते हैं सब खोल दिया, टाइमिंग चेन वगैरह सब, टाइमिंग कवर, विटारा ब्रेजा। इसके रोकर ख़राब हुआ है, ये पूरा कट चुके हैं वाल, देख सकते हैं वालों के ऊपर से, देखें ये सब, ये देख सकते हैं इसके रोकर बहुत ही बुरा कट चुके हैं, ये बहुत बुरे तरीके से, ये देख सकते हैं। इसमें ये हॉल्स हो गया है, अंदर बैठ गए हैं ये हॉल्स में। ये कैप्सूल भी इसके ख़राब हैं, बुलेट पूरे ख़राब हो चुके हैं। ये भी पूरे रोकर ऐसा है, उसमें कट का निशान आ गया। इसके लिए इंजन साउंड आ रहा था, इसमें कट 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 का साउंड आ रहा था। पूरा सब में ऐसा है, पूरा ख़राब है, देख सकते हैं भाई लोग। रोकर हमने इस पे रख दिए हैं चले इसके, देख सकते हैं। और बाकी अब कैम कवर फिट करते हैं, देख सकते हैं भाई लोग। इसको बहुत ही अच्छे तरीके से रखना है, कहीं इधर उधर हिल के इसका रोकर गिर ना जाए, इसके लिए बहुत प्यार से इसको रखना पड़ता है। तो इसके बोल्ट लगा दिए हैं, बोल्ट टाइट कर रहे हैं। उसके बाद में इंजेक्टर फिट करेंगे, टाइमिंग फिट करेंगे, दिखाएंगे आपको और बताएंगे इसके टाइमिंग के बारे में। देख सकते हैं भाई लोग, टाइमिंग चेन फिक्स कर दी है इसकी बहुत बढ़िया तरीके से। और बाकी टाइमिंग की लोकेशन ये है, यहाँ एक नट लगा हुआ होता है बोल्ट, इसको खोल लेना है 8 नंबर की लिंकी से, और यहाँ से ये स्पेशल टूल है इसका, इसे लॉक कर देना है। और ऐसे ही बैक साइड में उसे भी लॉक कर देना है। और नीचे क्रैंक की टाइमिंग, देख सकते हैं। ये जो लिंकी लगी है यहाँ ड्राइवर में जाके लॉक हो जाएगी। इसमें एक छोटा हॉल्स होता है, यहाँ गियर बॉक्स से पीछे लगा है, यहाँ लॉक हो जाएगी। यह है क्रैंक की टाइमिंग। ये हैं भाई 2 इंजेक्टर और 2 हमने इसके अंदर फिक्स कर दिए हैं, तो बताते हैं आपको। देख सकते हैं भाई, बहुत प्यार से इसको उठा दें। तो ये हैं इसके 4 इंजेक्टर, अभी इसके बोल्ट लगाएंगे, टाइट करेंगे, दिखाते हैं आपको। करो स्टार्ट करो, पूरी फिटिंग कर दी है, स्टार्ट कर रहे हैं आप। तो गाड़ी स्टार्ट हो गई है, और साउंड कैसा है बॉस, सही है ना? अभी पूरा साउंड सही है, और गाड़ी स्टार्ट कर दी है, देख सकते हैं। देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट है।
मुश्किल नहीं है। चेक इंजन लाइट है, अभी एयर फिल्टर खुला है, इसके लिए लाइट शो कर रहा है। बाकी सब सही है, साउंड वगैरह पूरा सही है, देख सकते हैं।